क्या चाहते हो, क्या मांग करना चाहते हो? हमारे डॉगी भाई की स्पष्ट मांग है कि जिन अधिकारी ने ऐसा कार्य किया है, जिन कंपनी ने ऐसा कार्य किया है, उन कंपनियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई हो जाए और नया टेंडर निकाला जाए और नए तरीके से विद्याकरण किया जाए। क्योंकि खंडवा में 4 साल में 13,225 लोगों को ये डॉगी भाई के द्वारा काटा गया है, जो बहुत बड़ा आंकड़ा है। माननीय उच्च न्यायालय का भी इसमें संज्ञान है कि ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए। अगर 13,000 बच्चों में से अगर 2 को भी रेबीज़ हो जाएगा तो उनके परिवार पर क्या बीतेगी आप कल्पना नहीं कर सकते।